गाइस, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आपको बोलने जा रहा हूँ, जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में बोला था, अपना जो है वो नोबल एजेंसी का गेम है। अब मैं आपको बोल रहा था, आप लोग ये पूछ रहे थे कि मेरे को इतने अच्छे अच्छे मतलब ये वॉलपेपर से मिलते हैं कहाँ से। तो ये पेज है नया ZG, एक ऐसा ऐप जो आपको आराम से आप अपने प्ले स्टोर में आपको मिल जाएगा। एक सेकेंड, आपको अपने आराम से आपको अपने प्ले स्टोर में मिल जाएगा ZG ZV। अगर आप ऐसे ZG नाम पे क्लिक करेंगे तो आपको डायरेक्ट ZG रिंगटोन एंड वॉलपेपर्स नाम से आ जाएगा। तो हम लोग, मैं आपको ये पूरा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ इसका। आपको इसमें इधर 3 साइड बटन्स होंगे, वॉलपेपर्स, वीडियो वॉलपेपर्स, रिंगटोन्स, नोटिफिकेशन, गेम्स, मर्चेंट एंड प्रीमियम। पहले हमको नॉर्मल वॉलपेपर्स में दिखाता हूँ। आपको इधर काफ़ी सारे टाइप्स के वॉलपेपर्स मिल जाते हैं, बहुत अच्छे अच्छे। जैसे कि देखिए, इधर आईफोन का मिल जाता है, इमोट्स का मिल जाता है, ये वाला मिल जाता है। मैंने ये यूज़ कर चुका है, ये मैं आज यूज़ कर रहा हूँ, ये वाला हम लोग वैसा। और अगर हम लोग चाहें, अगर जैसे आपको कार्स पसंद है तो आप लोग इस पर कार्स ऐसे घालिए, तो इधर आपको नॉर्मली इधर आपको ऑप्शंस देंगे 23,911 वॉलपेपर्स, रिंगटोन्स और नोटिफिकेशन आइकॉन्स के लिए। तो ये रहा अपना, देखिएगा आप लोग को ऐसे कार सबका मिल जाएगा, देखिएगा जैसे। या फिर कार्स नॉर्मल ऐसे कई सारे टाइप्स के ऐसे कार्स, देखिए ये सब टाइप्स के मिल जाएंगे। अगर जैसे आप लोगों ने घाला एवेंजर्स का, तो देखिएगा आपको एवेंजर्स सबका मिल जाएगा। एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर, आपको कुछ इंस्टॉल करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं, बस एक अगर आप एक ऐप कर ले तो आपका काफ़ी सब आपका आ जाएगा। थॉर, थानोस, कैप्टन मार्वल, आयरन मैन, कैप्टन अमेरिका, हल्क, एवेंजर्स का साइन सिंबल, ये सब मिल जाएगा आप लोग को। तो मैं एवेंजर्स, अगर आप जैसे कि बाइक्स पर भी क्लिक करें तो आपको कई सारे आएंगे, देखिए गाइस। कवासाकी, वाओ, देखिए ऐसे अच्छे अच्छे टाइप के बाइक से आएंगे। मैंने आपको ये सब दिखा चुके हैं। तो गाइस, अभी मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ रिंगटोन्स, मतलब कैसे टाइप के रिंगटोन्स आएंगे। एक सेकेंड, जैसे अब इस पर बटन से वीडियो वॉलपेपर्स में आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा, मतलब आपको ये लॉगिन करना पड़ेगा, जो मतलब हमको देना भी पड़ता है पैसे। तो इसके लिए मैं वीडियो वॉलपेपर्स को ज़्यादा मतलब करूँगा नहीं, तो इसके लिए ये अब अपना रिंगटोन्स, इसमें कई सारे अच्छे अच्छे गाने रहते हैं। देखिए जैसे वास्ते, देखिए सुनिए। हम लोगों ने इस पर क्लिक किया, वैसे थोड़ी सेकंड का सब रहते हैं, तो वैसे ये सब मतलब टाइप के रहते हैं। देखिए सच्ची है मोहब्बत, ये अरिजीत सिंह का गाना है। और ये iPhone 6 सबका, मेरा भोला है भंडारी, ये देखिए। ये लेट मी लव यू, सब बहुत सारे टाइप्स के आ जाएंगे, देखिए।
टॉम एंड जेरी का ही है। देखिएगा जैसे पूरा रहता है। पिकाचू, पीका पी, पिकाचू, पीका पीका पिकाचू। मेरे को पोकेमॉन्स में पिकाचू, राइचू, हॉन्टा सबसे ज़्यादा पसंद है। इसका लेवलियम वुडू तो ऐसे मेरे को ऐसे मतलब रोमांच से भरे हुए रोमांच। देखिए इस दिन आपको आईफोन है, बेस्ट आईफोन एक्सेप्ट का भी मिल जाएगा। ये लीले अरबिक गाना है। ऐसे गाइस तो ऐसे अपना होगा। तो गाइस अब मैंने आपको रिंगटोन्स और नोटिफिकेशंस का भी वही सेम है। अगर आप लोग चाहे तो कुछ भी कर सकते हैं। आईफोन का नोटिफिकेशन का साउंड ऐसा होता है तो है ना। तो अच्छा मैं अपना ये सेट कर लेता हूँ। सेट एज नोटिफिकेशन अलार्म साउंड रिंगटोन या कॉन्टैक्ट रो। मैं नोटिफिकेशन में सेट करता हूँ तो आपको इधर आपको एक ऑप्शन दिखाएगा नोटिफिकेशन साउंड अपडेटेड। मतलब अपडेट अब मेरे को जब भी जो भी मेरे को टाइप्स के मैसेजेस आएंगे आ जाएगा मेरे को। देखिए तो यही था गाइस आप आज का अपना वीडियो। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट ज़रूर करिएगा। तो थैंक यू गाइस, बाय।